अगर आपको किसी भी तरह की खांसी है, चाहे वो सूखी खांसी हो या फिर कफ आपके फेफड़ों में जम गया है जिसकी वजह से आपको बलगम वाली खांसी हो गई हो, या फिर मौसम के बदलाव के कारण आपको खांसी की समस्या रहती है, तो आपके लिए ये कफ सिरप काफी उपयोगी है। इस कफ सिरप की आपको 2 चम्मच खाना खाने के बाद दिन में 3 बार गर्म पानी के साथ यूज करनी है। यह कफ सिरप आपके नजदीकी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर्स में उपलब्ध है। इस कफ सिरप को ऑनलाइन ऑर्डर करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे क्लिक करें और